क्या मम्मा, क्यों रो रहे हो? दोनों हाथ में प्लास्टर है, खाना कैसे बनाऊं? कोई बात नहीं मम्मा, मैं बना देती हूँ। पक्का? माँ हमेशा घर के कामों में बिजी रहती हैं। एक बार उनकी तबीयत खराब हो जाए तो क्या हम बच्चे माँ की मदद नहीं कर सकते क्या? ये देखो मैं कितनी छोटी सी बच्ची हूँ, सिर्फ 1 ईयर की, और आटा गूंद लिया। मुझे तो सब आता है कैसे घर के कामों में मम्मा की हेल्प करनी चाहिए। ये कितना स्टिकी है। ओह माय गॉड, कोई बात नहीं, आटा गूंद लिया है, रोटी बना लेती हूँ, रोटी बेल लेती हूँ। देखो रोटी बेलने की निंजा टेक्निक। ओह माय गॉड, कितना काम करना पड़ता है भाई, धरती पे आए हो तो काम तो करना पड़ेगा।